हेलो एंड यू वाचिंग क्लैपट्रैप। वी आर बैक अगेन। एक बार फिर से आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले एक बार आपसे फिर रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज हम बात करेंगे मॉड्यूलर किचन के बारे में। एक एक डिटेल है जो आपको बताएंगे, बट इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू टेल यू अबाउट द नेम ऑफ द कंपनी। वी आर एट लग्जूरियो बुटीक होम्स लोकेटेड इन हैदराबाद। वी आर गोइंग टू इंटरेक्ट विद द जेंटलमैन। ही इज़ एन आर्किटेक्ट, ऑल्सो एन इंटीरियर डिज़ाइनर। We will try to figure out what kind of aesthetics are required to make a kitchen, but it is important to tell you that Luxurio Boutique Homes has been a constant supplier of loose furniture, concept furniture for various commercial properties, residential apartments, villas and bungalows. We have been talking about their furniture units and they are very, very popular. Aaj ki video mein hum janenge the kind of aesthetics Mr. Gitesh Agrawal, his aesthetics, his influence and his design ideas when it comes to the kitchen. In this video also, we will talk about the space saving concept. At the end of the video, there is an interesting topic on shutters. Please watch it carefully. Let's begin with the introduction part. Hello, Gitesh ji. Hello, Sanjeev ji. Welcome back to Claptrap. Thank you very much. Gitesh ji, we all know you, Claptrap family members. They know you as a furniture manufacturer and furniture seller, concept seller rather. Yes. Okay, this is another dimension to your work. Yes, sir. So this is basically the first dimension that we started, kitchens and wardrobes. Okay. We came into this industry with kitchens and wardrobes only. Really? Yes. So from past 15 years, we are into kitchens and wardrobes manufacturing. Uh-huh. So starting from Indian standard kitchen manufacturing, now we have developed a fully fledged Italian furniture style manufacturing unit. Mm-hmm. Where whatever that we are going to see in the next video, mm-hmm, of us, you'll be seeing the finished quality and the design that we cater to our clients. Okay, so our approach, our work of area of interest, or this area of work is not limited to home decor furnishing item. It is full kitchen furniture. When it comes to residential furniture, starting from a tea table or a coffee table to the biggest wardrobe or bed, we give everything to our client. It's an end-to-end solution store that we provide to the client. All right. Today's focus is going to be totally on modular kitchen. Yes. All right. And some wardrobes as well. Yeah, surely. Generally, अब हम हिंदी में भी साथ में लेके चलेंगे. मॉड्यूलर किचन्स एंड वार्डरोब की जब बात करते हैं, कुछ मॉकअप्स हमारे पास रेडी हैं, वो हम देखेंगे अभी आपके साथ में. बट कुछ बेसिक क्वेश्चन है वो हम स्टार्ट करते हैं. जब भी आपको एक मॉड्यूलर किचन मिलता है, व्हेनेवर समबडी इज हैंडिंग ओवर टू यू, सो व्हाट इज द राइट फॉर्म कि आपको कब किचन का हैंड ओवर करना चाहिए? So, देखिए, any modular kitchen, it has to be perfectly measured first. The space has to be ready with the flooring, with the wall plastering, and the wall painting. Okay. ये पूरा होने के बाद ही कोई भी modular kitchen का exact measurement मिलेगा हमें, and उसके बाद ही हम modular kitchen बना पाएंगे. ठीक है. अगर यानी कि हम flooring part नहीं करते, है ना? करते हैं हम फ्लोरिंग पार्ट नहीं करते हैं. वी डोंट डू इंटीरियर्स ऑफ द हाउस. आफ्टर द फ्लोरिंग ऑफ द हाउस इज डन, देन ओनली वी विल गेट द फाइनल फ्लोर लेवल ऑफ द प्रोडक्ट. ओके, बट इज इट इम्पोर्टेंट दैट पीपल शुड एक्चुअली इनकॉर्पोरेट योर सर्विसेज और शुड स्टार्ट टेकिंग योर सर्विसेज अलोंग विद द इंटीरियर डिजाइनर व्हेन द फ्लोरिंग इज बीइंग डन, सो यू नो व्हाट काइंड ऑफ फ्लोरिंग इज कमिंग अप और व्हाट काइंड ऑफ थीम दे आर लुकिंग फॉर. You should work together in sync with each other, don't absolutely you think so? Sanjeev ji, but कैसा होता है, there are two segments in the society. एक होता है जो scratch से घर बना रहे हैं, right, और एक होता है builder handover houses, right. वहाँ पर builder floor वगैरह सब करके उनको handover करता है. So these people, they wanted to do as per the available things with them. उनका जो flooring color होगा या flooring pattern होगा, builder ने जो दिया होगा वो उसके हिसाब से करवाएंगे. लेकिन हाथ थोड़े बन जाते होंगे ना. मैं see, with respect to furniture, हमारे नहीं बनते हैं, क्योंकि देखिए वो क्रीम कलर फ्लोरिंग देगा या व्हाइट कलर फ्लोरिंग देगा, तो हम उसके हिसाब से फिर उनको कलर कॉम्बिनेशन सजेस्ट करेंगे. हाँ, तो थोड़ी लिमिटेशन आ जाती है. हाँ, लिमिटेशन आ जाती है, एंड व्हिच इज आल्सो गुड. क्या होता है, कस्टमर को हम 20 कलर के कैटलॉग बताना और ही इज नॉट कॉन्फिडेंट कि कौन सा कलर जाएगा जी, उससे बेटर यह है कि उनके फ्लोरिंग से मैच होकर कौन सा जाएगा बताना. ठीक है. सो हमें लिमिटेड ऑप्शंस मिलते हैं, बट वी गेट स्ट्रेट अवे राइट ऑप्शंस. डन. ऐसा नहीं है कि हम रेड से घूम के फिर वापस ब्लैक, येलो, ग्रीन, पर्पल करते हुए आ जाए और फिर बाद में रेड ही लें या व्हाइट ही लें. ओके, ठीक है. So that gives a good clarity to us. All right. So that's another way of doing it. Yes. Second is we don't do any kind of civil work, including the ergonomic changes. For example, triangular of a kitchen, like
sink and electronic and appliances area. That everything we will design that with respect to the existing space. जो builder ने बनाया हुआ है, ये जो आपके designer बनाया yes, हुआ है, absolutely. architect ने जो बनाया हुआ yes, है. Yes, जो architect या interior designers वगैरह ने जो platform या room बना दिया होगा kitchen के लिए, हम उसके हिसाब से फिर उनको पूरा suggestion देंगे. However, few early houses also comes to us during civil stages only. वहाँ पर हम planning walls की और kitchen की वगैरह की सबकी एक साथ करते हैं. So they get the civil work done according to the design then. ठीक है, it saves actually a lot of money. If you actually start working together in the beginning, you can save a lot of money. Tiling ka kaam, scraping ka. You can save a lot of money, time, efforts, and everything will be matched. Right. देख रहे हैं संजीव जी, this is our first demo kitchen. आप इसकी फ्लोरिंग पे कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो मल्टी कलर फ्लोरिंग है. तो कोई कोई क्लाइंट होते हैं कि मल्टी कलर मोजाइक्स या फिर हमें कलरफुल चाहिए, मोरक्कन के जैसा फील चाहिए, तो फ्लोरिंग हमने वैसे ही करवा रखी है. बट वेन यू कम टू द किचन, आप देखो इट्स अ सिंगल कलर किचन, पूरा व्हाइट कलर का बनाया ताकि फ्लोरिंग और किचन दोनों उठ के आए. एग्जैक्टली, सो दिस इज हाउ वी कंबाइन द फ्लोरिंग विद द यूनिट्स. जो कलर हम देखते हैं, जो करवाते हैं, वो हिसाब से हमने किया हुआ है विद अ लिटिल टिंच ऑफ ग्लास. ओपन टिंटेड शटर्स हमने ब्लू टिंट के रखे हैं, विच इज वेरी रेयरली अवेलेबल. ओके, आपको ब्राउन टिंट मिल जाएगा, आपको ब्लैक टिंट मिल जाएगा सब जगह, बट ब्लू टिंट इज वेरी लेस यूज्ड. राइट राइट, तो हमने एक एक्सेंट फीचर के जैसा इसको क्रॉकरी यूनिट बनाया हुआ है. सो दिस इज फॉर अ फ्लैट वेयर पीपल हैव अ स्मॉलर किचन बट दे हैव गुड, दे वांट गुड स्टोरेज, गुड कुकिंग कंफर्ट एंड गुड क्रॉकरी स्टोरेज एंड एवरी अदर थिंग, और लुक भी अच्छा होना चाहिए. ये वो लोगों के लिए किचन बनाया हमने. ठीक है, ग्लास प्रोफाइल है पूरा, और हर तरह के जो मटेरियल की बात डिटेल में हम ज्यादा नहीं जाएंगे, बट आप बेसिकली कौन से बोर्ड कौन से प्रेफर करते हैं? सर, इट्स ऑल 710 ग्रेड गर्जन प्लाईवुड. अच्छा, पूरा गर्जन प्लाई रहेगा, 710 ग्रेड, बॉइलिंग वाटर प्रूफ, 100% कैलिब्रेटेड फॉर प्रॉपर मॉड्यूलर मैन्युफैक्चरिंग. ठीक है, लोगों को यह भी समझना होगा कि मॉड्यूलर प्लाई अलग आती है और रेगुलर कार्पेंट्री प्लाई अलग आती है. अच्छा, थोड़े मॉड्यूलर बंदे होते हैं जो रेगुलर प्लाई लेकर काम करते हैं फैक्ट्रीज में खुद की, बट दैट इज नॉट करेक्ट. ओके, उसमें बेंडिंग, वार्पिंग और ट्विस्टिंग के प्रॉब्लम्स होते हैं क्लाइंट्स को. अच्छा, मॉड्यूलर फर्नीचर के लिए स्पेशली कैलिब्रेटेड प्लाई आता है फॉर मैन्युफैक्चरिंग मॉड्यूलर फर्नीचर. ओके, सो वी शुड ओनली यूज दोस प्लाई. Alright, they are little on the expensive side. Sir, उतना ज़्यादा फर्क नहीं गिरता है, but उसका made, उसको stock करके रखना पड़ता है. They are not locally available with any vendor. ठीक है, done. तो हमारे पास shutter options में ये है हमारे shutter पास. Options में ये kitchen में हमने if you can see push to open tinted glass लिया है पूरा, and if you can see the internals also, ये हमारा थोड़ा French look देने के लिए हमने carcass को जैसा दूसरे लोग white color या cotton linen के जो भी तीन चार शेड्स चल रहे हैं वो यूज करते हैं, बट वी डोंट डू दैट, वी मैच द इंटरनल कार्कस कलर आल्सो टू द कस्टमर्स हाउस. अच्छा, ठीक है, ये कोऑर्डिनेशन रहना चाहिए, ये कोऑर्डिनेशन रहना चाहिए. जैसा वो कलर हमने टाइल से पिक किया है, देखेंगे टाइल में बीजिश टोन्स आ रहे हैं, तो हमने वो टाइल से पिक कर कलर लिया हुआ है. ओके, जनरली लोग इस चीज को बहुत लाइटली लेते हैं, ऑपोजिट कंट्रास्ट कर देते हैं, दे फील दैट इट इज नॉट विजिबल, बट इट इज विजिबल व्हेन यू ओपन द शटर. एग्जैक्टली, ठीक है, जब सडनली वो एक व्हाइट कुछ और कलर पॉप करेगा ना, मतलब नहीं आएगा. ठीक है, सो दिस आर ऑल पुश टू ओपन मैकेनिज्म्स फॉर द शटर्स. पूरा क्रॉकरी यूनिट वैसे ही बनाया हुआ है हमने. ठीक है, हियर वी हैव गिवन अ ब्यूटीफुल ब्लैक कलर सिंक, नीरो फिनिश. ओके, जस्ट टू ऐड अ कॉन्ट्रास्ट टू द किचन. इसका टैप्स वगैरह के लिए ऑलरेडी इनबिल्ट होल्स आ जाते हैं इनमें, तो उसके हिसाब से यू कैन इंस्टॉल द टैप्स एंड एवरीथिंग. ओके, in this ye customized hote hain ki these are not customized, but we have a lot of varieties in this. Alright. Single bowl, double bowl, chota ek chota bowl, ek bada bowl, with drape pan, with vegetable washer. Okay, you get many varieties in this. All right, theek hai, usme koi problem hame milta nahi hai. अब ये एक यूनिफॉर्मिटी है इसमें. एक चीज हमें नोटिस कर रहे हैं कि प्रोफाइल है यहाँ पे और जो हिंजेस हैं वो कलर है रोज गोल्ड कलर के. यस, जनरली हम स्टील में देखा करते हैं. यस, हमारा सी वही है, द लुक मैटर्स एज पर द कंपनी, द लुक मैटर्स. अभी मैं इसको प्रोफाइल को ओपन करूंगा, सडनली अंदर अगर मुझे स्टेनलेस स्टील दिखेगा, दैट विल नॉट लुक गुड फॉर मी. ओके, तो इसलिए हमने स्पेशली प्रोफाइल कलर के हिंजेस मंगवाए हैं. जी, तो वही इसमें लगते हैं, देयर आर डिफरेंट हेवी हिंजेस, इसका फिटिंग मैकेनिज्म, इसकी अवेलेबिलिटी सबसे अलग होती है. जी, ठीक है, जितने भी हम डेमो देखते हैं, जब भी जैसे भी हम आपके साथ एक डेमो देख रहे हैं, जिनका आइडिया ये होता है कि हम समझ पाते हैं कि द काइंड ऑफ टेक्नोलॉजी इज इन्वॉल्व, द काइंड ऑफ वर्क इज इन्वॉल्व इन दिस मॉकअप. यस, बट हर घर की किचन में सारे के सारे पैरामीटर्स अपने खुद के होंगे. यस, yes, right? अपने खुद के होंगे, उनके अलग. एग्जाम्पल के तौर पर अगर राइट हैंड कुकिंग लेडी है, तो ड्रॉवर्स ऑलवेज शुड बी ऑन द राइट हैंड साइड.
करेक्ट, लेफ्ट हैंडर कुकिंग लेडी है तो ड्रॉवर्स लेफ्ट पे होने चाहिए, 95% केसेस में लोग वो पूछते ही नहीं है। अच्छा, किसी भी को एनी लेडी पूछते ही नहीं है लोग कि मैम लेफ्ट हैंडर हो या राइट हैंडर हो। एग्जैक्टली, आप इमेजिन करो अगर राइट हैंडर लेडी है ड्रॉ लेफ्ट पे देंगे उसको तो हाउ विल शी ऑपरेट, शी हैज टू ऑपरेट दिस वे। एग्जैक्टली, सो वहां मुश्किल हो जाती है। करेक्ट, तो ये कुछ डेमो है जो हम देख रहे हैं। yes. आप ऑप्शन भी हम आपसे पूछते जाएंगे। yes. इसमें आप और क्या ऑप्शन है हमारे पास सिंक में? सिंक में बहुत, वी हैव 7 to 8 कलर्स इन दिस, एंड स्टील भी है हमारे पास। स्टील भी है हमारे पास, स्टील हम लोग नॉर्मली अभी थोड़ा अवॉइड करते हैं, थोड़ा लुक एंड फील के लिए हम लोग क्वार्ट्ज ही प्रेफर करते हैं, ज्यादा स्टाइलिश लगता है, ज्यादा स्टाइलिश लगता है, ज्यादा ड्यूरेबल भी है। ओके, डेडो के कौन कौन से ऑप्शन है हमारे पास? डेडो पे हमारे पास क्वार्ट्ज है, क्वार्ट्ज में है हमारे पास, कलिंगा है हमारे पास। अच्छा, वी आर यूजिंग डिफरेंट वैरायटीज ऑफ स्टोन्स फॉर डैडोज आल्सो। ओके, वो हम डैडो और काउंटरटॉप दोनों पे लगा देते हैं। ठीक है, सो व्हाटएवर गोज ऑन योर काउंटरटॉप गोज ऑन योर डैडो आल्सो। अच्छा, तो ग्लास या टाइल अलग से लगाने की हमें जरूरत नहीं पड़ती है। ओके, एंड देयर इज अ रीजन फॉर दैट आल्सो, द काउंटरटॉप यू गेट इन अ साइज ऑफ 5 feet by 10 feet। तो अगर हम उसको किचन के 2 feet के लिए यूज कर लेंगे 10 feet, तो बाकी वाला वेस्टेज हो जाता है। एग्जैक्टली, तो हम वही 2 feet यहाँ पलटाते हैं। अच्छा, तो आपको खाली लेइंग चार्ज लगेगा, आपको तो स्लैब पूरा ही ले रहे हैं आप कैसे भी। ठीक बात है, सो 2 + 2 = 4 feet में आपका काम हो जाता है, तो आपका पूरा वैसे ही चला जाएगा। ओके, एक क्वेश्चन ये मेरी तरफ से है, मैं जानना चाहूंगा कि ऑपोजिट कॉन्ट्रास्ट या फिर दो डिफरेंट कलर के डेडो एंड स्प्लैश एरिया में अगर हम दो अलग अलग कलर्स यूज कर रहे हैं, दो अलग अलग डिजाइन यूज कर रहे हैं, तो किचन का ओवरऑल इम्पैक्ट क्या आ जाता है? सर देखिए, हमारा कोशिश कभी भी यही होता है कि फ्लोर टू सीलिंग एक किचन दिखे। ठीक है, उसमें हम अगर अलग अलग कलर यूज करते हैं ना, तो फिर वो नीचे का यूनिट अलग दिखेगा और ऊपर का यूनिट अलग दिखेगा। ओके, वो फिर दो अलग अलग पार्ट में दिखेगा किचन। तो क्या इसको फिर ऐसे कर सकते हैं कि हाइपोथेटिकली अगर आपने नीचे अगर आपने दे रखा है से ब्लैक दे रखा है, तो उधर ग्रे कर लीजिए, तो सेम फैमिली से कर सकते हैं। सी, आई विल शो यू दैट किचन आल्सो, हमारे पास आएगा एक ऊपर का यूनिट अलग और नीचे का यूनिट अलग कर। अच्छा, बट हम थोड़ा प्रेफर यही करते हैं कि सिंगल कलर मोनोक्रोमेटिसिटी अच्छी ज्यादा होती है। स्प्लैश एरिया और डेडो सेम कलर के कर सकते हैं। ठीक है, ज्यादा स्पेशियस दिखता होगा मेरे ख्याल से। यस, स्पेशियस ज्यादा दिखेगा, एरी दिखेगा और कॉन्सेप्ट वाइज में एक यूनिट दिखेगा। ठीक है, इट विल नॉट लुक लाइक बॉक्सेस और एनी अदर थिंग। ऑलराइट, अब बात करेंगे शटर्स। बाकी अब इसका शटर, दिस इज प्योरली मेड अप ऑफ 4mm हार्ड थिक लैकर्ड एक्रिलिक। ओके, ठीक है, दिस इज चाइल्ड प्रूफ। इसको कितना भी करने से ऊपर का शटर ब्रेक नहीं होगा। दिस लुक्स लाइक ग्लास बट दिस इज नॉट ग्लास, दिस इज प्योर फाइबर। ओके, इसका स्पेशलिटी यही है। तो जो घर में बच्चे हैं, थोड़ा सुनते नहीं है, नोटोरियस है, या फिर छोटे किड्स हैं जो घर में खेल रहे हैं, बिकॉज यू आर इन पैंडेमिक, यू आर नॉट सेंडिंग किड्स आउट, तो उस हिसाब से दिस विल बी द बेस्ट मटेरियल फॉर एनी पेरेंट। ओके, ठीक है, उसको थोड़ा यूजर फ्रेंडली और कंफर्टेबल बनाने के लिए वी आर हैविंग दिस मैकेनिज्म्स सच अ वे दैट की ये जैसा अभी हमने ऊपर कर दिया है। अच्छा, ठीक है, यू आर कुकिंग, आपको कुछ नहीं करना है, बस एक क्लिक पे वो शटर ऑटोमेटिकली नीचे आ जाएगा। ओह लवली, ये मोटराइज्ड है, दिस इज ऑल मोटराइज्ड, सो दिस इज एन एडेड फीचर फॉर द किचन। ये तो खैर अब वॉल्यूम साइज इसका थोड़ा ज्यादा है, छोटे यूनिट्स में भी सेम मोटर ऑपरेशन हो सकता है? छोटे यूनिट्स में भी हो सकता है, हमने 3-2 foot वाले यूनिट में भी कर रखा है स्टोर पे। अच्छा, मैं आपको वो भी बता दूंगा। ठीक है, एक बार फिर से आप हमको ऑपरेट करके बता देंगे ये। अच्छा, पुश किया, ये ऊपर हो गया है। ओके, बहुत सॉफ्ट पुश है। हाँ जी, और नीचे से इसको ऑफ, नीचे से अब सपोज आई एम कुकिंग, मेरे को हाथ इसको पकड़ के खींचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आई जस्ट मैंने बटन पुश प्रेस कर दिया तो वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। ओह ओके, सो नो स्टेन्स, नथिंग विल बी फॉर्मड ऑन शटर इवन इफ माय हैंड्स आर डर्टी। और इनफैक्ट देख रहे हैं कितेश जी, ये भी सॉफ्ट क्लोज है, एवरीथिंग इज सॉफ्ट क्लोज, वो एक मूवमेंट तक जाएगा फिर उसके बाद में ऑटोमेटिकली सेटल होगा। वेरी नाइस, एंड दिस अगेन ये जो मैकेनिज्म है, सॉरी थोड़ा सा मेरे को और ज्यादा डिटेल में जानना है, सेम मैकेनिज्म ग्लास में, लेकर ग्लास में, एक्रिलिक में, yes, लेमिनेट्स में, विनियर्स में, सब में? yes, अगर क्लाइंट को ऐसा कुछ मैकेनिज्म चाहिए, इफ दे आर फॉन्ड ऑफ इट, तो उनको पहले बोलना पड़ेगा हमें कि आई वांट समथिंग लाइक दिस इन द किचन आल्सो। ओके, तो उसके हिसाब से कैबिनेट डिजाइन होगा उसका। ठीक है, और ये एक्चुअली सिर्फ स्टाइल की बात नहीं है, ये यूटिलिटी की भी बात है। यूटिलिटी की भी बात है सर, 100% यूटिलिटी की बात है, लग्जरी तो है ही बट यूटिलिटी इज आल्सो देयर इन दिस। बिल्कुल, व्हाइल कुकिंग वी हैव टेकन कमेंट्स फ्रॉम मेनी क्लाइंट्स, while cooking it is very useful for them. Okay, ठीक है, ठीक है, अब हमारे क्या बाकी हम थोड़ा inbuilt lighting पे भी एक बार ध्यान देते हैं। जैसे आप ये drawer देखेंगे, आप देखिए immediately light on हो चुकी है, right? So even if the अगर darkness है, light आपको चाहिए, और ये battery operated light है, suppose आपका kitchen में काम कर रहे हो, light चला गया, you can just open the drawer, वो drawer की light आपको help करेगी आपका चीज बाहर निकालने के लिए। okay, okay, okay. And these are all sensor based, जैसे आप बंद कर दोगे light बंद हो जाएगी अंदर की।
ठीक है। और बैटरी आपको रेगुलर बेसिस पे चेंज करना होगा? सर, एक छोटा सेल होता है वही रिप्लेस करना होता है। जब तक इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी पे चलेगा, अच्छा, इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहेगी तो बैटरी पे आ जाएगा वो। ठीक है, डन। ओके, यहाँ पे हमने पूरा फ्लोर तक नहीं दिया है कैबिनेटरी, सिर्फ डेमो की वजह से, एस्थेटिकल लुक के वजह से नीचे तक जाएगा। ठीक है, बाकी हमारा सिंक यूनिट का भी मैं आपको एक स्पेशलिटी बताता हूँ, इफ यू कैन जस्ट जूम इन ओवर। जी, आप देखेंगे सिंक यूनिट के नीचे हम एसएस का प्लेट देते हैं पूरा। अच्छा, ओके, सो दिस इज ऑल एसएस स्टेनलेस स्टील। जी, ताकि कल के दिन अगर कुछ पानी का लीकेज भी हुआ या एनी काइंड ऑफ वाटर इज ड्रिपिंग इनसाइड फ्रॉम द सिंक, तो आपका कैबिनेट पे कोई इफेक्ट ना हो। अच्छा, मोस्टली लोग क्या करते हैं उसमें, बाकी लोग क्या करते हैं? मोस्टली प्लाईवुड ही देके छोड़ देते हैं, जैसे ये प्लाईवुड होता है यही देके छोड़ देते हैं। अच्छा, उसकी वजह से वो सीपेज की वजह से फूल जाएगा या कुछ प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाएगा। हम स्टेनलेस स्टील देते हैं ताकि आपको उसके ऊपर कुछ गिरा तो प्रॉब्लम ना हो और आपके इमीडिएटली नोटिस में भी आ जाएगा वो। और इजी टू क्लीन भी होता है स्टेनलेस स्टील कंपेयर टू वुड। यस, इट इज ऑल इजी टू क्लीन। ठीक है, बट आई एम एक्चुअली इंप्रेस्ड विद दिस फिनिश जो आपने बताई थी। एक बार फिर बता दें हमारे व्यूअर्स को, ये नॉन ब्रेकेबल मटेरियल, नॉन ब्रेकेबल मटेरियल। आप इसको, आपने तो ये तक कहा था हमसे कि आप इसको हैमर से भी तोड़ें, हैमर से भी मार के हम आपके व्यूअर्स को दिखा सकते हैं कि ये, दिस इज, वी कॉल इट टू बी चाइल्ड प्रूफ ग्लास। ओके, ये टूटेगा नहीं, ये टूटेगा नहीं। ठीक है, ये बहुत अच्छा ऑप्शन था। अब हम देखेंगे थोड़ा लाइट। आप जैसा ये देखिए, किसी को अगर स्टोरेज चाहिए किचन में तो कॉर्नर को भी हमने बहुत ब्यूटीफुली यूटिलाइज किया हुआ है। अच्छा, सो दिस ऑल स्टोरेज इनसाइड विद अ वेरी बिग, एक टू डोर वार्डरोब का जैसा स्टोरेज आ जाएगा ये। कस्टमर्स कैन यूज देयर राइस बैग्स, गनी बैग्स, सिलेंडर्स फॉर लार्जर स्टोरेजेस, ग्रेनरीज वगैरह जैसे रखना है। इसमें जितने शेल्स उनको चाहिए उनके हिसाब से वी कैन ऐड ऑन। और इवन सिलेंडर्स दे कैन कीप, गैस सिलेंडर्स। यस, एब्सोल्युटली। ओके, तो अभी तो गैस पाइपलाइन आ चुका है, बट फिर भी अगर वो कभी किसी दिन काम नहीं करता या कुछ पोजीशन में उसका रिपेयर या मेंटेनेंस में होता है, तो हर एक जना बैकअप रख रहा है सिलेंडर का। एग्जैक्टली, तो एटलीस्ट एक सिलेंडर पोजीशन कॉर्नर में हो जाएगा, व्हिच यू डोंट हैव टू इवन बॉदर अबाउट। ओके, व्हाट काइंड ऑफ प्रोविजन यू सी फॉर आरओ? In case there are cities where RO is actually very mandatory, not every city has RO. See, there are two ROs. One is above the unit and one is below the unit. We always prefer reverse osmosis below the unit ROs. Okay. जो आपका sink unit के नीचे बैठेगा। All right. उसका पानी आपको normal tap से आएगा। और normal sink के tap से आ जाएगा। ठीक है। वो ऊपर लगाकर उसके अंदर से फिर पानी drip करता रहेगा नीचे dripping pan से। और वो सही aesthetically खराब भी दिखता है वो। Aesthetically खराब दिखेगा। आपके किचन में सडनली एक प्लास्टिक बॉडी आ जाएगी या फिर एक ग्लास बॉडी आ जाएगी, ब्लैक कलर की या व्हाइट कलर की, विच यू कैन नॉट मैच। ठीक है, और वो उसका उसका पर्पस लुक नहीं है, उसका पर्पस है यूटिलिटी। ठीक बात है, तो उसको और उसमें तो एक प्लस ये भी होगा ना कि आप उसको कहीं भी लगा सकते हैं। yes. जरूरी नहीं कि आपको मतलब सिंक के ऊपर ही लगाना है, मोस्टली लोग उसको सिंक के ऊपर लगाते हैं। यस, उसको एक्चुअली कहीं सिंक के ऊपर इसलिए लगाया जाता है कि उसमें वाटर ड्रिपिंग होता रहता है, तो सिंक में ही पानी गिरे। अगर मैं कहीं और लगाऊंगा तो प्लेटफॉर्म पे गिरेगा। ठीक है, इसलिए हम लोग ऊपर वाला आरओ प्रेफर ही नहीं करते हैं, हम लोग ऑलवेज डाउन बॉटम वाला आरओ ही प्रेफर करते हैं। और वो आपको नॉर्मल टैप से कनेक्टेड होता है, बस नीचे से टैप से कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, वी गो टू द कैबिनेट्री नाउ। अभी जैसे ये भी आपका है स्टोरेज कैबिनेट ही है हमारा, वेयर दीज आर ऑल ड्रॉवर्स विच आर पुलिंग आउट ड्रॉवर्स। ओके, तो जिसको भी अगर रहेगा शेल्फ रहेगा तो अंदर तक झुक के सामने का निकालना पड़ेगा, फिर पीछे का आएगा। अगर ड्रॉवर रहेगा तो यू कैन जस्ट स्टैंड एंड रिमूव द मटेरियल। ओके, ओके, यहाँ पे एर्गोनॉमिक्स की सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट होती है किचन में, हम देख रहे हैं। यस, यूटिलिटी वैसे तो पूरे घर में होती है बट किचन में मोस्टली बहुत ज्यादा होता है कि कुछ स्पेसेस जो होते हैं यहाँ पे हमने देखा हर किचन में ये वाला काउंट, ये वाला जो शेल्फ है ये बड़ा होता है लार्ज। yes. क्योंकि इसमें आप वो स्टोर रखते हैं जो कभी कभी यूज होता है ना, ये भी वजह, वैसे उसकी वजह है वो। ऑलराइट, तो इसके बाद छोटे होते जाते हैं सारे के सारे। जैसा फिर हमें adjust, और ये क्या एडजस्टेबल है, आपके कंटेनर के हिसाब से हम उसको एडजस्ट करके दे देंगे। ठीक है, एक प्रॉब्लम इसमें और आती है, आपने अभी जो हमको दिखाया था इसमें जनरली इसके पीछे कोई प्रोफाइल नहीं है, मतलब राइट एंड लेफ्ट में तो शटर है, ग्लास प्रोफाइल है, अगर आप जोर से बैंग करेंगे तो प्लेट्स पीछे से नहीं चले जाएंगे? नहीं सर, इसके पीछे क्या होता है, अभी जो ग्लास अभी हमारा इंस्टॉल हो रहा है तो इसके पीछे ग्लास लग के आएगा, जैसे ये आप इंसर्ट देख रहे हो ना ग्लास में। अच्छा अच्छा, इसमें भी ग्लास लग के आएगा। ओके, तो ये क्लोज होगा। हाँ, तो कोई कस्टमर को ग्लास चाहिए तो ग्लास दे देंगे हम, किसी को वुड चाहिए तो वुड भी दे देंगे हम। ठीक है, तो वो पूरा क्लोज हो जाएगा, सामने से भी वैसे ही क्लोज हो जाएगा वो ग्लास से। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि चीजें गिर जाती हैं। यस, अब ये स्पेस जो है हमारा, नाउ दिस इज अ स्पेस वेयर वी हैव अ माइक्रोवेव एंड ओवन यूनिट का प्रोविजन। आपका ओवन यहाँ लग जाएगा, माइक्रोवेव यहाँ लग जाएगा पूरा, उसके ऊपर हमने एक छोटा लिफ्ट अप दिया हुआ है। जी, ये टर्न टेबल है, फिर वैसे ही और एक एक्सेसरी है ये। ओके, पीछे सामने का प्रोडक्ट हटाकर पीछे का निकालने से बेटर यू कैन जस्ट टर्न दिस और पीछे का प्रोडक्ट सामने आ जाएगा। ओके, ठीक है, सो ये वही इनकी हाइट एडजस्टेबल है, एडजस्टेबल है, एट एवरी 6 इंचेस दे कैन बी एडजस्टेड। ओके, हमने स्पेस कंस्ट्रेंट के वजह से यहां लगाया है, कस्टमर कहीं पर भी यूज कर सकता है कोई भी। ओके, ये 360 डिग्री रोटेट होता है ना, ऊपर वाला रोटेटेबल। ओके,
इनको हम चाहे तो नीचे भी कहीं इस्तेमाल कर सकते हैं ना, अपनी जरूरत के हिसाब से। बिल्कुल कर सकते, ठीक है। दिस स्पेस इज फॉर, दिस स्पेस इज फॉर माइक्रोवेव एंड दिस स्पेस इज फॉर ओवन, इनबिल्ट माइक्रोवेव, इनबिल्ट ओवन। अच्छा, आपको जो प्लम्बिंग का और जो जो आपका इलेक्ट्रिक का प्लानिंग है वो साथ में चलता होगा? वो साथ में हम दे देते हैं क्लाइंट को, वो अपने बिल्डर से या इलेक्ट्रिशियन से बोलकर वो पूरा मेजरमेंट्स के हिसाब से वहाँ पर करवा के रख सकते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहते हैं कि प्लम्बिंग एंड इलेक्ट्रिक का भी थोड़ा बहुत आप देख लीजिए। इन अगर ये सिटी वाला प्रोजेक्ट है तो हम लोग करवा सकते हैं हैदराबाद वाले प्रोजेक्ट में, बट अगर आउटसाइड हैदराबाद इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर अस ऑल्सो, ठीक है। बट हमारे जितने नेटवर्क से हम यूज करने की कोशिश कर वो करवाने की कोशिश करेंगे क्लाइंट को, ठीक है, डन। ठीक है, अब ऐसे ये कैबिनेट हो गया, दिस इज आवर रोलो शेटर कैबिनेट, इसके अंदर शेल्स आ जाएंगे क्लाइंट को, जितने बोले उतने शेल्स लगा सकते हैं। मोस्टली वी आर गिविंग दिस फॉर मिक्सर ग्राइंडर्स, कॉफी मशीन्स एंड ऑल, ओके, ताकि वो अंदर ही यूज करे उसको, बाहर निकाल के लाने की जरूरत ना पड़े, अंदर यूज करें। यूज करने के बाद में क्लीनिंग के लिए अगर उनको थोड़ा टाइम लग रहा है, ठीक है, दे कैन जस्ट ड्रॉप इट डाउन, यूज इट लाइक दैट। ओह ओके, सो दिस एक्चुअली सेव्स योर किचन फ्रॉम बीइंग मेसी, यस, दैट्स व्हाट द होल आईडिया इज, एब्सोल्युटली। वन इज दैट, सेकंड इज स्टोरेज, वो उसके लिए भी काम में आता है, बट मोस्टली हम लोग क्लाइंट जो यूज कर रहे हैं उसी के लिए यूज कर रहे हैं इसको अभी, ठीक है, डन। उसके बाद में मैं आपको एक मैजिकल थिंग दिखाता हूँ, लाइक दिस इज अ यू शेप किचन, तो अभी प्लेटफॉर्म अगर आप देख रहे होगे थोड़ा छोटा है, जैसे वहाँ कुकिंग हो रही है या वॉशिंग हो रही है, अभी मैंने कुछ बनाया मेरे को रखना है, इफ देयर इज अ गैदरिंग, ये तो डेली लाइफ के लिए ठीक है, गैदरिंग अगर आ जाती है हमारी तो क्या करें, वेयर टू गेट द एडिशनल प्लेटफॉर्म फ्रॉम, ओके, तो हमने हमारे क्लाइंट के लिए एडिशनल प्लेटफॉर्म भी बनवाया हुआ है ये किचन में। So this is the additional platform for the client. Oh. So they can use a cutting board, chopping board, chopping area, vessel keeping area, मतलब आपका खाना बन गया एक बार के लिए, ज़्यादा gathering है आप यहाँ रख दो, और वहाँ पर आपका काम चलता रहेगा। Okay, okay, very nice. So this is like getting the client's need, और उनका functionality के लिए जो सा हम लोग best दे सकते हैं, okay, वो हम दे देंगे। इनका जो alignment है self aligned हो जाते हैं। Self aligned है। अभी आपने देखा ये आ गया। अच्छा, फिर ये जैसा ऊपर जाएगा वो ऑटोमेटिकली स्लैंट होके ऊपर जाएगा, ऊपर चला जाएगा, दिस विल गो इनसाइड। ओके, दिस कैन बी यूज्ड एज अ स्मॉल टाइम, यू नो, शॉर्ट टाइम काउंटर टेबल फॉर ब्रेकफास्ट, है ना, एनीवेयर विच स्टूल लेके, एब्सोल्युटली, ब्रेकफास्ट काउंटर कैसे यूज कर सकते हैं आप इसको, चॉपिंग यूनिट कैसे यूज कर सकते हैं, बफे काउंटर कैसे यूज कर सकते हैं, वेरी नाइस, वेरी गुड कॉन्सेप्ट, एनीवेयर यू कैन यूज इट, एंड non utility section mein dekhna, it's just a drop without spoiling the aesthetics of a kitchen, yes, right, nahi to regularly ab wo island dekar hum block karenge space ko to wo acha bhi nahi hota hai kabhi kabhi, chhota kitchen mein chhota aur blockage dikhta hai, okay, all right, done. So ek humne demo dekha pehle, jaise humne kaha tha wahi cheez fir se kahenge ki every kitchen has a language of its own, yes, and it will be defined as per your need and your requirement, right? Yes sir, yes, theek hai. So this is just one of the this demos, this is one practical usage kitchen. Abhi jaisa hamari baat ho rahi thi ki niche ke cabinets alag color, upar ke cabinets alag color, right. To ab jo aap mere piche kitchen dekh rahe hain ye wahi hai, okay, if you can see we have used a very beautiful teal green, mm-hmm, in the bottom, with rose gold and black, with gold and black color profile handles, okay, इसमें भी जैसा मैं आपको बोल रहा था ग्लास की बात, जैसे जैसा ग्लास या वुड उसमें पीछे ऐसा लग जाता है, ठीक है, कैबिनेट्री में, वेरी नाइस, बहुत अच्छा है ये भी, सॉफ्ट क्लोज में भी, दिस इज द नेक्स्ट जनरेशन सॉफ्ट क्लोज, एक होता है रेगुलर सॉफ्ट क्लोज आपका, वो होता है टेलीस्कोपिक, ये आपका है नेक्स्ट जनरेशन सॉफ्ट क्लोज, इससे बढ़िया एक्सेसरी सॉफ्ट क्लोज की अभी तक इन्वेंट ही नहीं हुई है, ओके, दिस इज द बेस्ट एक्सेसरी फ्रॉम द बेस्ट ब्रांड इन द वर्ल्ड, ओके, ठीक है। I was actually a little lost looking at these handles. बहुत अच्छा ये handles हैं, ये customized हैं? ये customized हैं। मिल जाते हैं? नहीं, market में नहीं मिलते हैं सर। We import it specially for our kitchens. Okay. ये आपको regularly market में नहीं मिलेंगे कहीं पर भी। अच्छा, ये एक पूरा ये handle पूरा इतना पीस में आता है क्या? नहीं सर, ये पूरा बड़ा length आता है 3-3 meter का। And we cut it according to the kitchen sizes. All right. जब हमारा shutter बनता है तो उसके size के हिसाब से इसको हम cut करते हैं। ठीक है, we'll not get into those very minusculous detail like what kind of laminate should be used inside. That totally depends. That is kind of your depend. Yes. ये थोड़ा industrial finish का हालांकि किचन है, है ना? हाँ जी। यहाँ पे आपने थोड़ा ब्लैक ये ओपन रॉ शेल्फिंग भी हमने दी हुई है यहाँ पर, कोई कस्टमर को अगर ऐड करना है उनके घर में ऐड कर लें, पूरा कैबिनेट कैबिनेट के जगह पे थोड़ा ओपन ग्रीनरी भी ऐड कर सकते हैं, देयर आर लॉट ऑफ पीपल हु वांट ग्रीनरी इन किचन नाउ, लॉट ऑफ पीपल हैव ब्यूटीफुल क्रॉकरी दे वांट टू डिस्प्ले, राइट, ऐसा अच्छा दिखता है, फ्रेंच कॉलोनीज में तो फ्रेंच किचन में तो अक्सर होता है ऐसा, ओके, यहाँ पे इन दिस मॉकअप कौन सी जगह पे आपने हॉब के हिसाब से स्पेस सर हमने हॉब के हिसाब से स्पेस यहाँ छोड़ा है, जहाँ पर भी 3-2 draw सेटअप होता है ना, अच्छा, हॉब का स्पेस वही होता है, ओके, ठीक है, तो फिर देन आइडियली देयर शुड बी अ चिमनी हियर, बट हमारे पास में कैसा है, हम हर जगह चिमनी बता के मॉकअप में
नहीं रख सकते थे, तो हमें एक्सेसरीज भी बताना जरूरी होता है। ठीक है, तो हमने चिमनी को सैक्रिफाइस किया हमारी एक ब्यूटीफुल एक्सेसरी बताने के लिए क्लाइंट। ठीक है, सो नाउ अगेन शॉर्ट पीपल प्रॉब्लम इन इंडिया की कैप स्टोरेज ज्यादा चाहिए बट हाइट कम होती है ऊपर का रीच करने के लिए। ठीक है, सो यू गॉट समथिंग ब्यूटीफुल फॉर देम। सो दिस इज इफ यू कैन सी दिस आर शेल्फ के जगह पे हमने ये एक्सेसरी लगाई हुई है जी। ओके, सो दिस इज अ प्रोडक्ट केप्ट इन द बॉटम शेल्फ। ओके, ये आपका ऊपर का शेल्फ में लगा है, उसके ऊपर भी एक शेल्फ आ सकता है अगर किसी को चाहिए तो। अब आप देखिए ये कैबिनेट नीचे आ गया, शेल्फ इज कमिंग डाउन फॉर यू। सुपर्ब, दिस इज वेरी नाइस एंड ब्रेकेबल आइटम्स आपने रखे हैं इसमें, जस्ट टू शो इट टू अस। यस, कि आप देखिए तो वाओ, दिस इज वेरी गुड कॉन्सेप्ट, नेवर सीन बिफोर। ओके, सो इसमें दो साइज आ जाते हैं आपको, वन इज दिस साइज। ओके, एंड वन यू विल गेट, हाउ डज इट गो बैक, मैं बता दूंगा आपको। ठीक है, and one is this size. Achha. And two colors also. One is the chrome, the other one yes, is black. Yes, one is the chrome, the other one is the black. Now for going back, nothing much. Okay. Again this goes very smooth. Soft close. उसमे weight रहने के वजह से वो ज़्यादा जल जाएगा। अब इसमें weight नहीं है इसलिए वो भाग रहा है। अच्छा। जिससे weight अच्छा आ जाएगा उसमें। So it will go even more softer. Okay. Can we do with this? Yeah, sure. Okay. आप इसको खींचेंगे नीचे और ये चला जाएगा। हाँ जी, कोई डाउट था उसका, इसको कट करना पड़ेगा। ठीक है, डन। और ये आप इसको ऐसे बंद कर देंगे। तो दिस इज अगेन सॉफ्ट क्लोज। ठीक है, ऑल राइट, ये शटर भी सॉफ्ट क्लोज हो गए, डन। एंड इसमें इसके अलावा इसमें कॉर्नर एक्सेसरी है वेयर इफ यू कैन सी वो कॉर्नर को एक्सेस करना पॉसिबिलिटी नहीं आता है। तो ये आपकी कॉर्नर एक्सेसरी हो गई। एंड दिस ये इंडिविजुअल ट्रेज है, आपको जैसा लगाना है लगा सकते हैं आप, जैसा निकालना है निकाल सकते हैं आप। अच्छा, सो दिस कैन कम डाउन, क्लीनिंग भी इजी है अंदर का। बहुत कस्टमर्स का हमारा ये आता है कि अंदर का हम क्लीन कैसे करेंगे, ये अलग अलग ट्रे बाहर आ जाता है। अच्छा, सो यू कैन जस्ट यूज इट, क्लीन इट एंड देन अगेन प्लेस इट। इजी टू फिक्स इट, यस, यू जस्ट हैव टू प्लेस इट ऑन द टॉप। ओके, जैसे फ्रिज के अंदर होता है, बस दैट्स इट। फिर आप ये बंद कर देंगे, ये जैसे एस कॉर्नर होता है ये वैसे कुछ है, ये है ये एस कॉर्नर के जगह भी एल कॉर्नर है, एल कॉर्नर है ये। यस, ठीक है, ये आपका वैसा हो गया है। ओके, ये भी अलग अलग क्वालिटी में आते हैं कि इनके एसएस की क्वालिटी इंप्रूव होगी? नहीं सर, ये बेस्ट क्वालिटी ऑफ स्टेनलेस स्टील या एल्यूमिनियम दो में ही मिलेंगे। अगर आप ग्रे कलर लोगे तो आपको एल्यूमिनियम में मिलेगा, स्टेनलेस स्टील कलर आपको स्टेनलेस स्टील में मिलेगा। ठीक है, क्विकली बता दें कि यहाँ पे आपने शटर्स पे ग्लास लेकर यूज किया? दिस इज ऑल लैकर्ड ग्लास। ओके, ठीक है, डेडो पे आपने यहाँ पे क्वार्ट्ज यूज किया है? ये काउंटर टॉप पे हमने क्वार्ट्ज यूज किया है। हाँ, और डेडो पे हमने वॉलपेपर यूज किया है। हाँ, जस्ट फॉर द रेफरेंस है वो, इसलिए। दैट्स इट। ठीक है, आपने ऑप्शन हमको ऑलरेडी बता दिए थे। yes. जो ये जो हम सी ग्रीन कलर में देख रहे हैं यहाँ पे, आप ग्रीन है, ब्लू है, टील कलर हो गया, टील कलर जैसा है ये, टील। राइट, ये हमने, ये भी ग्लास है, दिस इज आल्सो ग्लास। अच्छा, लेकर ग्लास इज आल्सो अवेलेबल इन वेरियस कलर्स। यस यस यस, ठीक है, देयर आर लॉट ऑफ कलर्स इन लेकर ग्लास, यू कैन नॉट इवन इमेजिन कि इसकी लिमिट कितनी होगी। ठीक है, तो हम पूरा एशियन पेंट्स का कैटलॉग लेके बैठ सकते हैं कि ये कलर हमारे पास है। अच्छा, ओके, ठीक है, वेयर आर वी गोइंग नाउ? वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट किचन। ओके, ठीक है, गोइंग टू स्टार्ट दिस वन नाउ, आइलैंड किचन। यस सर, व्हेन यू हैव एन आइलैंड इन द सेंटर, दैट्स कॉल्ड द आइलैंड किचन। यस, दिस इज एन आइलैंड किचन, मोस्ट ब्यूटीफुल वे ऑफ मेकिंग अ किचन, है ना? यस सर, द लग्जरी मींस दिस। ओके, जब आपके पास आइलैंड किचन हो तो समझ जाइएगा कि वो लग्जरी हाउस है आपका, वो एक डेफिनेशन बन चुका है अभी मार्केट में। ठीक है, तो वो हिसाब से दिस इज द किचन व्हिच वी हैव मेड। ये जो आप शटर्स देख रहे हैं, दीज आर ऑल स्टोन शटर्स। अच्छा, दीज आर ऑल सिरेमिक। जो हमने वहां पे कुछ देखा था, वी विल नॉट रिपीट दैट पार्ट, जो फ्रेश जो नई चीज होगी वो देखेंगे। बिल्कुल, इसीलिए हम लोग यहाँ पर ये बता रहे हैं कि ये पूरा स्टोन शटर्स है जी। तो ये आपका इंटरनल लैमिनेट भी अगर आप देखेंगे, हमने वो स्टोन को ही मैच करते हुए बनवाया, बिकॉज दैट इज अ लग्जरी किचन। ओके, तो उसके हिसाब से हमने वो भी पूरा मैचिंग करके बनवाया है। ठीक है, rather than using fabric and white and very boring one, है ना? No, ठीक है सर, लग्जरी इज बीइंग डिफरेंट, ओके, बीइंग बीस्पोक, राइट, सो दिस इज व्हाट वी आर डूइंग। ओके, हैंडललेस है ये पूरा, हैंडललेस, पूरा हैंडललेस है सर। ओके, ठीक है, ठीक है, इसमें आप दो जो मेन फीचर्स है हमारे दिखाने के, वो एक ये है कि अगर आप इस क्रॉकरी यूनिट पे नजर करेंगे, विच इज अ टिंटेड ग्लास विद अ वेरी स्लीक ब्लैक प्रोफाइल एंड अ ब्यूटीफुल मैट ब्लैक हैंडल। ओके, नाउ प्लीज आई विल टेल यू टू फाइंड द हिंजेस, हिंजेस गायब है इसके। ओके, आई कैन सी वन नाउ, बट मुझे आपने बोला तब आई कुड फिगर आउट, अदरवाइज दे आर कंप्लीटली इनविजिबल। यस, दे आर कंप्लीटली इनविजिबल, देयर आर नो हिंजेस हियर इन द सेंटर, यू ओनली वन गेट वन हिडन एयर हिंज इन द टॉप एंड वन एयर हिंज इन द बॉटम।
ओके व्हिच इज फिक्स्ड इन योर कार्कस और वो शटर के अंदर चले जाता है. ओके आपको उतना ही हिस्सा दिखेगा पूरे शटर में खाली हिंज का. ओके बट इज इट सिक्योर्ड, आई मीन इज इट स्ट्रांग? या इट इज वेरी स्ट्रांग. ओके इट इज स्ट्रांग बिकॉज इट इज गोइंग डीप इनसाइड द कार्कस और ये पूरा फ्रेम में बैठ रहा है आपके. अच्छा एंड इट द वेट होल्डिंग कैपेसिटी ऑफ द हिंज इज वेरी हाई. ओके तो वो दोनों एसीटी के लिए सेम पॉइंट पे बैठ जाएगा, उसका एक पर्टिकुलर वेट के हिसाब से उसका हिंज देंगे हम. ओके व्हाई दीस काइंड ऑफ हिंजेस आर इंट्रोड्यूस्ड एक्चुअली, आई विल टेल यू व्हाट हैपेंस व्हेन यू सी अ ग्लास वार्डरोब और अ टिंटेड ग्लास शटर, हिंजेस फ्रॉम हियर आर ऑलवेज विजिबल. ओके एंड दे लुक वेरी ऑब्नॉक्सियसली अगली. हां वो सिल्वर कलर का हिंज आपको पूरा दिख के आता है. हां खराब दिखता है वो, खराब दिख के आता है एंड फॉर अस इट्स लाइक अ ब्यूटी में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं. ठीक है तो जब हमारे पास में अब टेक्नोलॉजी आ चुका है कि हम उसको अवॉइड कर ऐसा सीमलेस लुक दें, सो वी हैव ट्राइड एक्सप्लेनिंग आवर क्लाइंट कि सर थोड़ा टेक्नोलॉजी अभी जो मॉडर्न एरा जा रहा है उसमें दिस यू आर आल्सो गेटिंग दिस, दिस विल बी कॉमन लेटर इन फ्यूचर. करेक्ट है, एनी न्यू थिंग इज वेरी लेसली लेस ऑब्टेन बाय क्लाइंट्स बट बाद में ये भी कॉमन हो जाएगा. राइट सो इसकी कॉस्ट में थोड़ा वेरिएशन होगा. कॉस्ट में वेरिएशन होगा सर, वो हिंज का ये हिंज के कॉस्ट में बहुत वेरिएशन होगा. अच्छा क्योंकि वो बनता बल्क मैन्युफैक्चरिंग क्वांटिटी में लैक्स ऑफ पीस पर डे है, ये अभी नया इंट्रोडक्टरी प्रोडक्ट है तो इसको टाइम लगेगा वो प्राइसिंग में आने के लिए. ठीक है, वी गो टू द नेक्स्ट वन नाउ. यस वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट वन नाउ. दिस इज वन मोर काइंड ऑफ स्टोरेज डिवाइस दैट वी आर गोइंग टू शो. जी प्लीज. तो ये आपका देखिए, सो दिस इज एन अगेन स्टोरेज यूनिट, दिस इज वी कॉल्ड एज लैविडो. लैविडो ओके, तो ये आपका प्रीमियम स्टोरेज डिवाइस हो गया. जैसा अभी तक हमने जो देखा था ड्रॉवर्स देखे थे वो हमें एक एक करके ओपन करने पड़ते थे ड्रॉवर. जी अब जैसा आप ये शटर खोलोगे तो एंटायर यूनिट इज कमिंग आउट फॉर यू. करेक्ट एंड द प्रोफाइल्स इज डिफरेंट एंड द बेस इज वेरी डिफरेंट. एवरीथिंग हैज अ डिफरेंट कलर. वी हैव इट इन टू और थ्री कलर्स एज वेल. ओके लाइक बिसाइड्स व्हाइट, वी हैव ग्रे, वी हैव ब्लैक. ओके ठीक है, कैन यू प्लीज क्लोज इट, आई वांट जस्ट वांट टू सी दिस हाउ डज इट लुक लाइक, अगेन सॉफ्ट क्लोज एंड इजी. यस सर. This has got some electronic sensor as well. It has got some electronic sensor, but what happens is we just have to switch on to it, so it is not working right now. But you can share the idea basically. Idea yes, is to the basically same thing. The same thing which you have seen in the lift up. You will get a switch here. The switch has to be installed yet. So when you press that switch, this will automatically close inside. Wow, this is futuristic kitchen actually. Yeah, this is a futuristic kitchen. The device. Is just newly launched. Okay. The soft close device of this. So we are just waiting for the IR sensor to come. Okay. ठीक है. Done. This is again for appliances area. Yes. This one is again more the same storage area and the same. So we have replicated the kitchen. Okay. Appliances के बाद और appliances के पहले. It's the same look and feel. अच्छा. Just to create a look at a classy kitchen. Yes. Yes. Cool. All right. So this is a sink also. This is a design yes. innovation. We can yes. see red color kitchen. Generally yes. people. Have not seen, I mean not that I have not seen I have seen in blacks and greens but red I have not seen right? See this kitchen we call it to be a Rolls-Royce kitchen. Okay kyunki wo jo black feel isme aata hai hame jo jo grandeur feel aata hai hame isme wo black se aaya hai aur jo red color ka humne sink bahut hi integrity ke baad mein isko lagaya hua hai. Okay just to show different ideas to the client. Okay If I tell any client, sir, go for a red sink, वो भी नहीं बोलूँगा, वो मानेंगे नहीं. थोड़ा dicey हो जाते हैं client. True. So we have kept it on display to show कि नहीं सर अच्छा लगेगा. This is looking very nice actually. It is looking that different. What different mark that they got by giving order to us? Correct. This what is are what the other colors get. Available in this? We have yellow, we have black, grey, silver, blue, maroon. Okay. अच्छा. And stain proof? Everything is stain proof. Yes. Nothing. Easy to maintain. Yes. Okay. Because they are all matte finish in quartz. Okay. There is no problem in all of them. All right. Now very monochromatic, simple, yes. One tone color yes. kitchen. Deliberately made like this, right? We have deliberately made it like this because क्योंकि क्या होता है single color में भी kitchen अच्छा दिख के आता है. We wanted to just show it to our clients and very the highlighter nice. Is a black here. Very neat, huh? Very yeah, neat. Very neat. It is not for those jazzy people. It is for those subtle living people. Okay. So आप चारों kitchen देखेंगे मेरे एक हमने jazzy बनाया है. एक हमने सटल बनाया है, एक हमने ग्रैंडियर बनाया है, एक हमने कलरफुल बनाया है. ठीक है, इसके शटर्स हमने किस में यूज किए, क्या यूज किया? ये एक्रेलिक है सर पूरा. अच्छा, दिस इज स्टार्टिंग लेवल वेरिएंट एक्रेलिक. ओके, तो ये हमारा रेगुलर हाउसेस के लिए जाता है, मतलब हेवी कुकिंग जहाँ होता है और रेगुलर हाउसेस. अच्छा, बजटेड क्लाइंट्स ओके जो हम बोलेंगे वो उनके लिए रहता है ये. ठीक है, वैसा है. इसमें भी हमने क्या है पूरे डिफरेंट काइंड्स ऑफ मैकेनिज्म्स शो किए हैं, लाइक क्लाइंट्स डजंट नो कि लिफ्ट अप कितने टाइप के आते हैं.
तो हमने सभी के लिए लिफ्टअप्स बताए हुए यहाँ पर कि दिस इज अ डबल बाईफोल्ड. ओके, डबल बाईफोल्ड्स व्हेन व्हेन द यस द शटर इज डिवाइडेड एंड दिस फोल्डेड लाइक दिस. ओके, एंड दिस विल स्टॉप एग्जैक्टली वेयर यू लीव इट, वेयर एवर पोजीशन. इट इज अ मल्टी लेवल स्टॉपर. ओके, सो व्हिच एवर पोजीशन यू वांट टू स्टॉप, हां, इट विल गो देयर. ओके, ठीक है. ऑलराइट, यू कैन चूज इट अकॉर्डिंग टू योर हाइट. वी कैन, या एज पर हाइट, एज पर माय हैंड इज गोइंग, मैं वहां तक इसको रोक सकता हूं. इट विल स्टैंड देयर ओनली. ठीक है, दिस इज वन वे ऑफ डूइंग इट. दिस इज वन वे ऑफ डूइंग इट. ओके, सो आई जस्ट कीप इट ओपन फॉर यू टू जस्ट अंडरस्टैंड द अदर्स आल्सो. श्योर. Now the second is a drop down. So see this, I am dropping it down. Okay. तो अगर मुझे कुछ सामान कुक कर रहा हूँ मैं नीचे रखकर भी, I can just use it. I can use it as a table tray also. Oh, okay. Okay, and I can do my cooking very neatly. ठीक है. Then this is one more where the client doesn't want that break line जो हमें उसमें दिख रहा था, दो shutter का break line. तो break line अगर नहीं चाहिए, full shutter एक ही चाहिए अपने को. So this is the unit for them. And this again will stop where exactly this is you like want everything it. Is multi-level stopper, sir. Okay. Whatever position you want, they will stop. Okay. According to your height, again you yes, can... Yes, according it. To your height. If my height is reachable till this point, I can do it till here. Mm-hmm. If my height is reachable to this point, I'll do it till there only. Okay. But I can see what is inside. All right. I don't have to open all the shutters. Upar wala alag se khulna nahi padega hum logon. Theek hai. This will not occupy much of space. This will take little space. Little space because the length of the shutter is more and there it is folding. Right. वो बाईफोल्ड हो रहा है तो वो एक ऐसा 90 डिग्री में आ जा रहा है. करेक्ट. दिस इज ओनली फुल शटर तो ये ऐसा रहेगा. ठीक है. सो दिस इज ड्रॉप डाउन. दिस इज द बेसिक ओपनेबल शटर. सो ये ओपनेबल राइट लेफ्ट, इट कैन बी राइट लेफ्ट. ओके, सो दिस यूनिट इज मेड विद रिस्पेक्ट टू शो क्लाइंट्स कि आपको कितने टाइप ऑफ शटर्स आ सकते हैं वॉल यूनिट में. ओके, वन इज बाईफोल्ड, वन इज फुल फोल्ड, वन इज ओपनेबल, वन इज ड्रॉप डाउन, वन इज सिंगल फ्लैप. इसको हम बोलते हैं फ्लैप अप. ओके, मतलब किसी को अगर एक ही पूरा उठाना नहीं है, एक ही उठाना है ऊपर, तो दिस स्लैप विल कम. सो एवरी टाइप ऑफ ओपनिंग हैज अ डिफरेंट फिटिंग एंड मैकेनिज्म. ओके, सो वो नॉलेज होना बहुत जरूरी है. यू कैन नॉट यूज एनी मैकेनिज्म फॉर एनी टाइप ऑफ ओपनिंग. ओके, आप ले लेंगे, लगा लेंगे, उसके बाद में क्या हो जाता है, वो प्रॉपरली काम नहीं करेगा या वो प्रॉपरली फिट नहीं होगा. कारपेंटर कुछ भी कर आपका लगा के चला जाएगा, बट इट विल नॉट वर्क टू इट्स एफिशिएंसी. ठीक है, बिकॉज दिस इज मेंट, एवरी मैकेनिज्म इज मेंट फॉर अ प्रॉपर ओपनिंग कैबिनेट हाइट, कैबिनेट विड्थ. डन. नाउ व्हाट हैपेंस इज, अभी जैसा वो बाईफोल्ड था, ये आपका देखिए ऊपर हमने डिवाइड किया है शटर, तो अब ये अगर हम सिंगल फोल्ड दे रहे हैं तो ये भी तो हमें लिफ्टअप ही देना पड़ेगा. राइट. सो नाउ व्हाट विल हैपन टू मी इज, इफ आई एम ओपनिंग दिस अप, नाउ हाउ एम आई गोइंग टू रीच दिस. यू कैन नॉट, इट्स टू हाई, एंड फॉर अ लेडी इट इज वेरी डिफिकल्ट. दैट इज व्हाई फॉर lift ups which are above the height also, we are giving sensor based mechanism. Okay. So for closing and even for opening they can use that mechanism. Okay. And how to open this? Just press it and this will open. Okay. This mechanism can will be made like that. Sure. It has got both the sides. It has got both the sides. Okay. And press that. Very nice. So opening and closing is given this way. Okay. Lovely. Then we can just soft, they are all soft close. You can just leave them. This is going up. This is going down. Okay. And this is again going down. So ये kitchen aesthetical look के हिसाब से भी बनाया है हमने. And second is to show the different types of shutters. Okay. कि कितने lift ups हमारे openable lift ups कर आ सकते हैं. वैसे हम बेस यूनिट में इसके देखें तो एवरीवन आर लिटिल कंफ्यूजिंग कि हम बोलते हैं 2 फीट का ड्रॉवर आ रहा है, 3 फीट का ड्रॉवर आ रहा है, 4 फीट का ड्रॉवर आ रहा है. इमेजिन करना पड़ता है. तो ये हमारा डेमो किचन है. हम क्लाइंट को बोलते हैं सर 2 फीट का ड्रॉवर इज दिस, सो इन 2 फीट यू कैन स्टोर दिस मच, 3 फीट ड्रॉवर इज दिस. You mean you're talking about the length? Width. Width of the drawers. कि आपको 3 फुट का चाहिए अगर, तो this would be the your cooking position. Okay. अगर आपको 4 फुट का चाहिए, then this would be your cooking positions. Okay. तो हम उनको literally एक live experience कराते हैं यहाँ पर कि आपको कौन सा लेना चाहिए आपके किचन के हिसाब से और कौन सा बेस्ट दिखेगा आपके किचन में. ठीक है. डन. ऑल राइट. सो आई गेस दिस इज ऑल फॉर किचन. यस सर. ऑल राइट. देर आर सम मॉकअप्स फॉर वार्डरोब्स एज वेल. यस सर. कैन वी सी दैट एज वेल? श्योर सर, वी विल सी दैट. So this is the end of part 1, and in part 2 we will talk about wardrobes, we'll talk about walk-in wardrobes, mounted wardrobes, and also various aspects of creating a decent and uncluttered wardrobe.
सेकेंड वीडियो में आपसे फिर मुलाकात करेंगे। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।